जी शुरू करें। Yes, we can go live now. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب کو آج کے بہت ہی مبارک دن کے حوالے سے انشاءاللہ مبارک ہوں. پروردگار انشاءاللہ مولا صاحب العصر والزمان علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت و شرافت کے صدقے سے انشاءاللہ ہماری دنیا اور آخرت کو سعادت مند فرمائے انشاءاللہ. تو موضوع بحث جو ہے وہ ہمارا تربیت اولاد کے حوالے سے پہلے 7 سال پر ہے. ممکن ہے کہ اگلی نشست بھی ہماری اسی عنوان پہ ہو، چونکہ یہ جو پہلے 7 سال ہیں وہ معروف جملہ ہے کہ بچپن تا پچپن، یعنی یہی وہ 7 سال ہیں جو ساری زندگی کی فاؤنڈیشن بناتے ہیں. انسان کو بڑھاپے تک یہی 7 سال ہیں جو وہ لے جاتے ہیں. لہذا ان 7 سال کے اندر ہمیں بہت ہی محتاط ہونا ہے اپنے بچے کے حوالے سے. پہلی بات تو میں عرض کر چکا کہ بچہ آپ کی گود میں آیا ہے، یہ اس عالم خلقت کے اندر، اس کریشن کے عمل کے اندر خداوند عالم نے ایک بہت بڑا خزانہ جو ہے وہ آپ کو تھما دیا ہے، بہت بڑا خزانہ. اب اس کو، اس خزانے کو کس انداز سے ہم نے، میرا مطلب اس کی حفاظت کرنی ہے، اس کو لے کے آگے بڑھنا ہے، اور اس کے اندر جو موجود خداوند عالم نے صلاحیتوں کا ایک بے پناہ سلسلہ رکھا ہے، اس کو کس انداز سے ہم نے کشف کرنا ہے، ڈسکور کرنا ہے. تو اگر اس نقطے کو دیکھا جائے تو حقیقت امر یہ ہے کہ اس مرحلے میں ہمیں اولاد کی تربیت نہیں کرنی بلکہ اپنی تربیت کرنی. اپنی تربیت کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ زمانہ ہے کہ بچے کا جو وجود ہے اللہ تعالیٰ نے جن خصوصیات کے ساتھ خلق فرمایا ہے وہ ایکسٹرا آرڈینری ہے. بچے کا وجود انتہائی سمارٹ، انتہائی سینسٹیو، اور بہت زیادہ جو ہے وہ اپنے وجود پر اثرات کو لینے والا ہے. میں نے عرض کیا کہ یہ وہ زمانہ ہے کہ جس زمانے میں بچے کے وجود پر پیٹرن، نقشے، میپس جو آپ بناتے ہیں، یہ وہ زمانہ ہے کہ بچہ، اس کے لیے رول ماڈل جو ہے وہ تیار ہوتا ہے. بچہ جو ہے وہ گویا یہ پرنٹنگ مائنڈ سٹیٹ ہے بچے کی. یہ جو پہلے 7 سال ہیں بہت ہی اسپیشل ہیں، اگرچہ تھوڑا تھوڑا فرق پڑ جاتا ہے. مثلاً بچہ جب بولنا شروع کرتا ہے پھر آہستہ آہستہ 3 سال کے بعد، 4 سال کے بعد، 5 سال کے بعد، مسلسل ہر سال میں بچے میں جو ہے وہ معنوی، اسپرچولی اور کیا کہتے ہیں فزیکلی چینجز آ رہی ہوتی ہیں. اس اعتبار سے اس کی ضروریات میں تھوڑا تھوڑا فرق بھی پڑتا رہتا ہے. لہٰذا اس اعتبار سے یہ زمانہ جو ہے اس ویری ویری امپورٹنٹ، بہت ہی کروشل ہے، بہت ہی قابل توجہ ہے یہ زمانہ. میں عرض کروں کہ ہم جیسے کرتے جائیں گے بچہ ویسے بنتا جائے گا. ماں باپ خصوصاً، والدین بالخصوص، یعنی جیسے وہ ہوں گے ویسے ہی بچہ ہوگا. کیونکہ بچہ جو ہے وہ پرنٹس لے رہا ہے، پیٹرن بنا رہا ہے، اس کے لیے نارمز بن رہے ہیں، اس کے لیے ایگزامپلز سیٹ اپ ہو رہی ہیں، سیمپلز اس کے سامنے آ رہے ہیں. اس اعتبار سے ماں باپ کا، دونوں کا، خصوصاً جو والدہ ہے اس کا رول بہت زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ نے
माँ का वजूद कोई अजीब गरीब अंदाज से खल्क फरमाया है। तजर्बा ये कहता है, मैं ज़ाती तौर पे दीनी मालूमात ये कहती हैं कि माँ के वजूद की हद तक गर्मी, माँ के जब सांसें लेती है अपनी गोद में बैठ बच्चे को बिठाकर, तो वो सांसों का भी असर होता है। माँ की हर चीज़ जो है खुदावंद आलम ने सिस्टम ऐसा बनाया है, उधर से बच्चा भी उसी तरह कबूल कर रहा होता है। मैंने जो अर्ज़ किया कि बच्चे का वजूद अल्लाह ने बहुत ही स्मार्ट, बहुत ही सेंसिटिव, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड आप कह सकते हैं बनाया है। ये देखें कि ये शऊर अल्लाह ने उसके वजूद में वदियत किया है, दाखिल किया है कि माँ की गोद को भी पहचानता है ये बच्चा और बाप की गोद को भी पहचानता है। माँ बाप के अलावा दूसरों की गोद यकीनन उसके लिए गैर है। तो यानी अगर दो चार खवातीन बैठी हों तो यकीनन माँ की गोद उसको शनाख्त है कि ये, लिहाजा ये ना कहें कि हम कुछ करेंगे तो ये तो बच्चा है नहीं। हत्ता यहाँ तक के रवायात में ये भी मैं इशारतन अर्ज़ करूँगा, मियाँ बीवी अगर एक दूसरे के करीब जाएं तो हत्ता उस जगह पर बच्चा ना हो, कोई छोटा बच्चा जो है ना हो, हत्ता उनकी जो सांसें हैं उसका भी उस बच्चे की तरबियत पे जो है असर होता है। लिहाजा ये पहले 7 साल मैं आप सबकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ और अल्लाह करे ये सारी हमारी नौजवान नस्ल जो है उस तक ये मैसेज पहुँचे कि इस बुनियाद की रोशनी में कि खुदा बंदे आलम ने एक बहुत बड़े अपने मंसूबे के तहत आप दोनों का इंतखाब किया है आपकी नस्ल के लिए, मतलब खातून की कोख का अल्लाह ने इंतखाब किया है, बाप की सुल्क का इंतखाब किया है। ये जो औलाद है ये कनेक्टेड है आपके साथ, बहुत गहरा कनेक्शन है इस औलाद का। एक नुक्ता और मैं यहाँ पे बयान करके तो बात आगे बढ़ाएंगे, वो है बेटी और बेटे के साथ जो ताल्लुक है। बेटी को बाज रवायात में, हत्ता कुरान करीम की आयत भी मैंने अर्ज की थी जो कि नस है, लैसा ज़करो कलउंसा, बेटा जो है वो बेटी की तरह नहीं होता, बेटी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है तरबियती नुक्ता नज़र से और अपने वजूद की खिलकत के एतबार से भी अल्लाह ताला ने उसके ज़िम्मे बहुत ही जो है वो ख़ास जिम्मेदारियाँ दी हैं। इस एतबार से हम देखते हैं कि जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ात की मिसाल को अगर इस उन्वान से देखें तो 11 आइम्मा जिसे जिस हस्ती को अपनी माँ कहते हों ये मामूली बात नहीं है, और जिसकी गोद में हसनैन जैसे बच्चों ने परवरिश पाई हो, जनाब ज़ैनब कुबरा जैसी बेटी, जनाब उम्म कुलसूम जैसी बेटी ने तरबियत पाई हो, इस पर मैं मज़ीद भी कुछ अर्ज़ करूँगा। तो उन्वान फैमिली हमारे लिए एक बहुत ही नूरानी, बहुत ही परफेक्ट, बहुत ही कामिल जो एग्ज़ाम्पल है हमारे पास, रोल मॉडल है, वो जनाब सैयदा का घर है। तो यहाँ पे मैं दो एक रवायात अर्ज़ करना चाहूँगा, उसमें नबी मुकर्रम इस्लाम सल्लल्लाहु सलामुल्लाह अलैह से एक हदीस मुबारक है, मन कान लहु उन्था فلم يبديها ولم يهنها ولم يؤثر ولده عليها عجب ادخله الجنة ادخله الله الجنة। अल्लाह किसी को अगर बेटी दे और वो बेटी जो है उसको लम युबदीहा यानी उसकी शख्सियत को नाबूद ना करे, उसकी उसको ख़त्म ना करे, उसको तबाह ना करे, उसके उसके वजूद को, उसकी शख्सियत को यानी मतलब है मनफी अंदाज से ट्रीट ना करे, लम युहिनहा और उसकी तौहीन भी ना करे। बेटी अगर अल्लाह ने दी है तो ना उसको तबाह करे ना उसकी तौहीन करे, वलम युसर और वलदहा अलैहा और बेटे को उस बच्ची पर तरजीह भी ना दे। अल्लाह अकबर, हमारे यहाँ नॉर्मल बेटों को तरजीह दी जाती है और बेटी को तो बहरहाल अक्सर जो
तजुर्बा है वो ये है कि उस बेचारी को तवज्जो नहीं दी जाती या इससे भी बदतर सूरत हाल होती है। एनीवे तो फरमाया कि अगर अल्लाह किसी को बेटी दे और वो इस तरह करे अदखलहुल्लाह अलजन्ना, परवरदिगार उस वालदैन को, उस वालिद को, वालदा को जो है वो जन्नत में दाखिल फरमाएगा। बहुत ही सेंसिटिव और अहम मसला है। इसी तरह एक रवायत खुद खत्मी मर्तबत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही है, अलबनातु हुन्नल मुशफिकात, बेटियां जो हैं मुशफिकात हैं। मुशफिका हजरत बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का के अलकाबात में से एक लकब है हानिया। हाँ वो हुल्व वाली हानिया, हानिया का माना है मुशफिका। मुशफिका यानी दिलसोज, यानी मोहब्बतें निछावर करने वाली, यानी अपनी अपनी क्या कहते हैं वो शख्सियत जिसने अपना सब कुछ निछावर किया हो अपनी औलाद पर। लिहाजा फरमाते हैं कि बेटियां जो होती हैं मुशफिकात हैं, दिलसोज होती हैं। अलमुजहजात, और ये बेटियां जो हैं अल्लाह ताला ने इनको यानी पर्दा करार दिया है, यानी हिजाब करार दिया है। किसका? जहन्नम का। अल्लाह अकबर। यानी बेटियां जो होती हैं वो आपको जहन्नम से जहन्नम की तरफ जाने से बचाती हैं। अलमुबारकात, ये अल्लाह ने इनके वजूद को मुबारक करार दिया है। मन कानत लहू इब्ना इब्नतुन वाहिदा जअलहा अल्लाह लहू सित्रुन मिनन नार, अगर अल्लाह एक बेटी दे तो गोया जहन्नम से आप बच गए। इतनी बड़ी नेमत और उसको हम जाया कर दें, जो हमें जहन्नम से बचा रही है, जो वाकई हमें आतिश जहन्नम से, खुदा के गजब से जो चीज बचा रही है, इसका मतलब है बहुत अहम है, बहुत ही अहमियत का हामिल है ये वजूद जो खुदावंद कुद्दूस ने आपको अता फरमाया। मन कानत इंदहु इब्नतान, और अगर अल्लाह दो बेटियां दे दे, उदखल अलजन्ना बिहिमा, तो इन दो बच्चियों की वजह से अल्लाह आपको बहिश्त में दाखिल कर देगा। खूबसूरत रवायत। और आगे फरमाया मन कानत इंदहु सलासु बनातिन, और अगर किसी के पास तीन बेटियां हों, औ मिस्लहुन्ना मिन अलअख़वात, ये बड़ा खूबसूरत नुक्ता है, या इसी तरह किसी की तीन बहनें हों, तीन मतलब है बेटियां हों, या तीन बहनें हों, गोज़ान हों जिहाद व सदका, और इन तीन बच्चियों की वो तरबियत करे जो उसका मतलब है, जो जितनी वो कर सकता है, जितनी तवज्जो दे सकता है। तो इस तरह या तीन बेटियां हों अल्लाह ने दी हैं फ़र्ज़ करें, या तीन बहनें हैं छोटी हैं मसलन, तो उनकी तरबियत में अगर अपना रोल अदा करता है तो परवरदिगार जो है ऐसे फर्द से जहाद सादिक कर, जहाद उससे हट जाता है जहाद का हुक्म, या उस पे सदका जो है वो भी ज़रूरी नहीं है कि वो सदका दे, इसलिए कि उसने सारी तवज्जो जो है वो इन दो यतीम बच्चियों की तरफ जो है वो दी है। तो ये एक पहलू है। लिहाजा अगली जो बात अर्ज करनी है आपकी खिदमत में वो ये है कि ये जो पहले 7 साल हैं इसके हवाले से अर्ज करें कि आपकी जो बॉडी लैंग्वेज है, जो जो अफराद मरबूत हैं खसूसन वालिदैन और जो भी घर में अफराद मौजूद हैं, बॉडी लैंग्वेज जो है वो इस दौर में बहुत ज़्यादा अहम है। लिहाजा अगर हम जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की सीरत तैयबा में देखें, तो मैं एक रेफरेंस से इस बात को तवज्जो आपकी दिलाऊंगा, वो रेफरेंस है हदीस किस्सा का। हदीस किस्सा में एक तो बहरहाल अहले बैत सलावातुल्लाह अलैहिम अजमईन की फजीलत का जिक्र है, उसमें तो कोई शक नहीं है, वो अपनी जगह पर है, लेकिन फैमिली वैल्यूज के हवाले से चंद एक पॉइंट बहुत ही अहम, बहुत ही अहमियत के हामिल हैं फैमिली वैल्यूज के हवाले से। सबसे पहली बात,
کہ حدیث قصہ کا جو ایک پس منظر اور منظر جو ہمیں سمجھ میں آتا ہے وہ یہ ہے کہ امام مجتبیٰ سلام اللہ علیہ داخل ہوتے ہیں, بچے پہلے آتے ہیں. البتہ ظاہر ہے کہ نبی مکرم اسلام صلوات اللہ سلام اللہ علیہ پہلے تشریف لاتے ہیں. کس انداز سے وہ اپنی بیٹی سے گفتگو کرتے ہیں, انتہائی آداب کے ساتھ, انتہائی مینرز کے ساتھ, اور بیٹی پھر کس انداز سے اپنے والد گرامی کو جواب دیتی ہے, انتہائی پروقار اور انتہائی ادب اور انتہائی احترام کے دائرے میں رہتے ہوئے. اس کے بعد امام مجتبیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آتے ہیں. اس میں جو سب سے پہلا نقطہ ہے, آ کے اپنی والدہ گرامی کو سلام کرتے ہیں. یہ سیرت طیبہ ہے, یہ فیملی ہے جو رول ماڈل ہے. سلام آپ نے کیا اپنی والدہ کو بہت احترام کے ساتھ, والدہ نے جواب دیا. یہ جو جواب سلام ہے, سلام کہتے ہیں کہ سلام کا ثواب جو ہے احادیث میں ہے, اگر 70 جو ہے اس کے لیے ثواب ہے. جواب دینا واجب ہے, اس پر 1 ثواب ہے. بہرحال یہ تو کلی مسئلہ ہے, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ سلام کیا ہے بیٹے نے, اور آگے جو جواب دیا ہے وہ میں پچھلی گفتگو کے ریفرنس سے دیکھوں اگر عرض کروں آپ کی خدمت میں. یہ وہ زمانہ ہے جو پہلے 7 سال کا, اللہ نے بچے کے وجود کو ایموشنز کے ساتھ خلق فرمایا ہے. پیور ایموشنز, البتہ پاکیزہ ایموشنز. ایموشنز جو ہیں ان کا جواب ایموشنز ہیں. محبت کا جواب محبت ہے, بچے کو محبت چاہیے. بچہ اس سن میں ہے کہ شدید ترین اس کے وجود میں جو ایک فطری ڈیمانڈ ہے وہ محبت ہے, کہ جو رشتے اس سے مربوط ہیں وہ اظہار محبت کریں. لہذا ہم دیکھتے ہیں یا ثمرت فؤادی یا قرعت عینی, یہ الفاظ ہے, اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک, اے میرے دل کے, اے میرے میوہ دل, اے میرے, تو کس قدر اظہار محبت ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دو باتیں یہاں سمجھ میں آ گئیں, ایک تو پروٹوکول کیا ہے, آئیں اور بڑوں کو سلام کریں آداب کے ساتھ, پورے ادب کے ساتھ. بڑے پھر کیا کریں, پوری اظہار محبت اور عشق کے ساتھ اس بچے کے سلام کا جو ہے وہ جواب دیں. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ پہلی بات ہوگی, میں نے عرض کیا بزرگوں کا احترام. وہ بیٹا امام مجتبیٰ علیہ السلام پھر جو ہے وہ جاتے ہیں پیغمبر اکرم صلوات اللہ وسلم علیہ کی بارگاہ میں, تو کس انداز سے سلام کرتے ہیں اپنے بزرگ کو, کس طرح ایک بڑے کو کس طرح کس انداز سے پورے ادب اور احترام سے سلام کرتے ہیں. آگے سے اسی عشق و محبت کے ساتھ جواب ملتا ہے, بیٹا جو ہے وہ چادر کے نیچے چلا جاتا ہے, بیٹھ جاتا ہے, اور باقی پھر اسی طرح. تو یہ جو ایک نقطہ ہے, سلام کرنا, سلام کا جواب دینا اور اس میں عشق و محبت کا اظہار کرنا, یہ اس سے فیملی ویلیوز کے حوالے سے ہمیں بزرگوں کا احترام کرنا, بزرگوں کا ادب کرنا, یہ بھی. اور یہ جو جملہ ہے نا, انی اشم ان ذکر حیاتن طیبہ, یہ فیملی ویلیوز کے حوالے سے یہ جملہ بہت ہی اہم ہے, بہت ہی اہم ہے. ایک تو بہرحال اس میں فضیلت کا پہلو ہے کہ ہر کوئی نبوت کی خوشبو کو محسوس نہیں کر سکتا, لیکن دوسرا اینگل فیملی ویلیوز کے حوالے سے, اور وہ یہ ہے کہ جس گھر میں واقعاً نورانیت ہو, جس گھر میں رشتوں کی پاکیزگیاں باقی ہوں, جس میں ماں کا رشتہ معلوم ہو, جس میں باپ کا رشتہ بالکل طے شدہ ہو, پرفیکٹ ہو, اسی طرح اولاد کے رشتے پرفیکٹ ہو, جس گھر کے اندر اس طرح کا, بلکہ یوں کہا جائے کہ جس گھر میں بہشتی ماحول ہو, وہاں ہر کوئی ایک دوسرے کی خوشبو کو محسوس کرتا ہے. یہ تجربہ شدہ ہے, یہ بات واقعاً تجربہ شدہ ہے کہ جس گھر میں سکون, معنویت, رشتوں کی پاکیزگی, ایموشن کی پیورنس, پیورٹی, اسی طرح یہ جہاں چیزیں یہ موجود ہوتی ہیں, ہر کوئی ایک دوسرے کی خوشبو جو ہے وہ محسوس کرتا ہے. اس کے بعد جناب سیدہ سلام اللہ علیہا ہی کی زندگی اور ان کے گھر کو اگر ہم
رول ماڈل قرار دیں تو ہمیں تاریخ میں تقریباً نظر نہیں آتا کہ مولا امیر المومنین علیہ السلام نے اسی طرح جناب سیدہ سلام اللہ علیہ نے کوئی اس انداز سے نصیحتیں کی ہوں. نہیں, کرتے گئے ہیں بچے سیکھتے گئے ہیں, کرتے گئے ہیں بچے سیکھتے گئے. نماز پڑھنی ہے, نماز تہجد پڑھنی ہے, گھر کے کام کاج کرنے ہیں. مولا امیر المومنین علیہ السلام گھر کے باہر کے کام انجام دیتے ہیں, لہٰذا کس طرح دونوں میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ اظہار محبت کرتے ہیں. لہٰذا عرض مطلب یہ ہے کہ یہ بچے سب کچھ دیکھ رہے ہیں اور فالو کر رہے ہیں. یہ زمانہ ہی ایسا ہے. یا وہ واقعہ بہت ہی معروف بھی ہے کہ امام مجتبیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا سن مبارک غالباً 4 برس تھا, تو والدہ کو دیکھا کہ رات کو انہوں نے تہجد کی نماز پڑھی ہے, بلکہ شب جمعہ ہے, تو ساری رات وہ بیوی نے عبادت میں گزاری ہے. اور تہجد کی نماز میں پھر ظاہر ہے کہ آخری جو وہ ہے وتر کی ایک رکعت, اس میں بیوی نے دعائیں مانگی ہیں. اور دعائیں جو ہیں وہ یہ دعائیں سارے ایک ایک کر کے مسلمانوں کا نام دیا ہے. تو امام مجتبیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ والدہ سے بعد میں کہ مادر گرامی آپ نے باقیوں کا ذکر کیا ہے, اپنے لیے کوئی دعا نہیں مانگی. فرمایا کہ پہلے دوسرے ہیں, الجار ثم الدار, یہ قانون ایک بن گیا کہ پہلے دوسروں کے لیے دعا مانگو تو خدا بند عالم جو ہے وہ آپ کی دعاؤں کو بھی مستجاب فرماتا ہے. تو اس اعتبار سے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ زمانہ ہے. یا مثلا فرض کریں, کہتے ہیں روایات میں موجود ہے, بی بی خود اپنے بیٹوں کو تشویق دلاتی تھی کہ وہ جائیں مسجد میں اپنے جا کے, تو وہ اس روٹین میں پھر یہ ہوتا تھا کہ مثلا امام مجتبیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو میں پیغام آتا تھا وحی کی شکل, وہ آپ کے آ کے واپس اپنی والدہ کو بیان کرتے تھے. نتیجتا یہ زمانہ ہے کہ والدین جو ہیں جو کرتے جائیں گے وہ بچہ جو ہے فوراً سیکھتا جائے گا. اگلا نقطہ, پہلی میں بات دوبارہ اس کو توجہ دلاؤں گا, وہ ایموشنز کے حوالے سے. ایموشنز کا مطلب یہ ہے کہ آپ کہیں نہیں بلکہ کریں. مثلا فرض کریں, بعض اوقات ہوتا ہے خصوصاً بچہ جب 2 سال کا ہو گیا تو اس کے بعد وہ بولنا فرض کریں شروع کر دیتا ہے. اب بہت ساری چیزیں وہ اس پہلے مرحلے سے تھوڑا سا آگے اگلے مرحلے میں داخل ہو گیا. ایسے مرحلے میں بعض اوقات ہم کہتے ہیں بیٹا ہم آپ سے محبت کرتے ہیں, لیکن ہماری نہ انٹینشن ہوتی ہے نہ اٹینشن ہوتی ہے, توجہ نہیں ہوتی. اکثر یہ مثالیں دیکھی گئی ہیں کہ ماں یا باپ فرض کریں اپنے کاموں میں بزی ہیں, ساری توجہ مثلا موبائل کے اوپر ہے, لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں ہاں بیٹا ہم آپ سے بڑی محبت کرتے ہیں, ہاں بیٹا ہم آپ سے سن رہے ہیں. آپ سن نہیں رہے, آپ توہین کر رہے ہیں اس بچے کی. جو بچہ آپ کو بلا رہا ہے, جو بچہ آپ کو پکار رہا ہے. لہذا محبت کا اظہار کا معنی یہ ہے کہ بالکل فل آئی کانٹیکٹ کے ساتھ بچے کو قریب کریں, بچے کو سینے سے لگائیں, بچے کو کس کریں, بچے کو واقعاً اس کو محسوس ہو کہ میرے والدین آنیسٹ ہیں, میرے والدین واقعاً جو کہہ رہے ہیں وہ درست کہہ رہے ہیں. یہ بوسہ جو ہے ماں باپ کا, یہ تو حتیٰ روایات میں ہے کہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کی شادی بھی جب ہو گئی تو ختم مرتبت صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی بیٹی کو ملنے آتے تھے تو بیٹی کے بوسے لیتے تھے. تو یہ سیرت آج نہیں ہے ہمارے معاشرے کے اندر یا ہماری روایات کے اندر. لہذا یہ زمانہ جو ہے, نمبر 2 اگلا پوائنٹ, یہ زمانہ, یہ جو خصوصاً 7 سال تک کا زمانہ ہے, یہ بچے کی ڈائریکٹ نظارت کا زمانہ ہے. یعنی کوشش یہی کریں کہ یہ بچہ تقریباً 24 گھنٹے آپ کی آنکھوں کے سامنے رہے. 2 بچے ہوں تو نسبتاً زیادہ ضرورت ہے,
इसलिए कि बच्चे जब खेलते हैं, जब बच्चे जो है वो आपस में जब भी या भारत जिस तरह भी उनकी इंट्रैक्शन होता है, तो कहीं भी कोई एक ऐसी बात हो सकती है जो बच्चे पर सारी जिंदगी के लिए उस पर उसका इम्पैक्ट बन जाए। नतीजतन नज़ारत के लिए डायरेक्ट आपकी नज़रों में बच्चा होना ज़रूरी है। इसके साथ साथ जो एक नुकता अहम है वो ये है कि जितनी एनर्जीज अल्लाह ने इस वजूद में रखी हैं, इस बच्चे के टाइम को आप खुद से मैनेज करें, ये वालदैन की जिम्मेदारी है। उस टाइम को पुर करें, उस टाइम को जो है वो मैनेज करें कि बच्चा जो है वो किस अंदाज से उसने अपनी ज़िंदगी के अंदर जो है वो पैदा करना है, कैसे करना है, क्या करना है। इस सिलसिले में मैं चंद एक दो मिसालें मुझे याद आ गई, खुसूसन पहले दो साल के हवाले से एक बात हो चुकी, तकरारन भी कोई अर्ज नहीं है उस पोते को कहने में। मुझे दूध पीने का ज़माना है और दूध की तासीर है, उस हवाले से मुझे दो मिसालें मैं अर्ज़ करता हूँ। अगरचे और भी मिसालें हैं, आयतुल्लाह अल-उज़्मा मरहूम शेख आज़म अंसारी की एक मिसाल है, बहुत ही आला खसूसियात के मालिक थे और इल्मी हवाले से बहुत बड़ा शिया तारीख में बहुत बड़ा नाम है। तो जनाब शेख अंसारी की वालदा गिरामी से किसी ने एक दिन पूछा कि आपने इस बच्चे की कैसे तरबियत की है, तो कि इतनी खसूसियात इसमें पैदा हुई। तो उन्होंने फरमाया कि मैंने तो जिस अंदाज से तरबियत की है, बताइए मुबालगे के तौर पे, कोई हकीकत नहीं है इस जुमले में, मुबालगे के तौर पे, कि जिस तरह मैंने मेहनत की है इस बच्चे की तरबियत में, ये नबूवत का दावा भी करे तो मेरा मतलब है उस हद तक इसके अंदर खसूसियात। तो कहा आपने क्या किया है, कहा जब ये दुनिया में आया तो मैंने हमेशा इसको कोशिश की कि बावजू होकर दूध पिलाऊं। जाहिर है छोटी सी बात है लेकिन कितनी बड़ी बात है। और ये वाकया और शख्सियात के बारे में भी आयतुल्लाह शहीद बहिश्ती के बारे में मिलता है कि ये तो अभी ताज़ा का वाकया है, मरहूम शेख अंसारी का वाकया तो तकरीबन 200 साल पुराना है, शहीद बहिश्ती तो अभी चंद साल पुरानी बात है। तो इसी तरह आयतुल्लाह बहिश्ती का एक और वाकया जो है वो मिलता है कि जब आपने हौज़े में दाखिला लिया और पढ़ना शुरू किया, तो एक दो चार दिन के बाद आया अपनी वालदा के पास, तो कहा मादरे गिरामी मैं लगता है कि ये बहसें ये सारी गुफ्तगू मैंने पहले कहीं सुनी है। तो वालदा मुस्कराई, फरमाया कि जब तुम छोटे थे तो आपके वालिद जो है वो आपको इन मजालिस में ले जाते थे। ये वाकई देखें तासीर है इन मजलिसों की, इन महफिलों की। आप कौन सी महफिलों में बच्चों को लेकर जाते हैं, किस मजलिस में आप बच्चों को लेकर जाते हैं। लिहाजा मैं जो अर्ज़ कर रहा हूँ नज़ारत डायरेक्ट है, उसमें माँ का रोल भी है, उसमें बाप का रोल भी है, या कोई और फ़र्ज़ करें जॉइंट फैमिली है और भी रिश्तेदारों का माना जाना है, तो इस चीज़ को बहरहाल मद्देनज़र रखें किस महफिल में आप बच्चों को ले जा रहे हैं और किस अंदाज से आप उनकी किरदार साजी जो है वो कर रहे हैं। एक और बात जो काबिल तवज्जो है, मैं अर्ज़ करूँ कि यही ज़माना है कि बच्चे में हम हया, मॉडेस्टी, पाकीज़गी, प्योरिटी, प्योरिफिकेशन के जज्बात और उसके वजूद के अंदर ये चीज़ें पैदा कर सकते हैं। मसलन एक बात अमूमी तौर पे हमारे घरों में देखी गई है, फ़र्ज़ करें दो बच्चे हैं, या फ़र्ज़ करें आपका एक बच्चा है, कोई और बच्चा आपके घर में आया हुआ है, तो नॉर्मली बच्चों के कपड़े चेंज करने में हम ख्याल नहीं करते दूसरों के सामने या दूसरे बच्चे के सामने। ये इस तरह ना करें, इंसान जो कर रहा है इसकी इस आलम के अंदर, ये जो क्रिएशन का ये जो आलम तकवीन है इसके अंदर तस्वीरें बन जाती हैं, ये तस्वीरें असरअंदाज होती हैं इंसान की ज़िंदगी, हर एक की ज़िंदगी पर, खुसूसन बच्चे की ज़िंदगी। और बच्चा आस्ता आहिस्ता आहिस्ता उसके जहन में ये तसव्वुर बनेगा कि वालदा जो कर रही है ये ठीक कर रही है, सो के फाइन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आहिस्ता आहिस्ता वो हया का जो है वो कॉन्सेप्ट ख़त्म हो जाएगा, लिहाजा बच्चा अगर लावाली हो जाए बाद में
तो ये काम नहीं करना चाहिए। अर्ज़ खिदमत ये है आपकी खिदमत में, गुजारिश ये है कि खुसूसन बच्चों को ये उनके कपड़े चेंज करते हुए जो है वो एहतियात करनी चाहिए, इन पाकीज़गी का ख्याल जो है वो रखना चाहिए। एक और यहाँ पे जो मरबूत है मामला वो ये है कि तकरीबन 3 साल तक तो ज़रा ज़्यादा शदीद होता है, मतलब 5 साल तक भी ये बच्चे की आदत रहती है तकरीबन। माँ की गोद से उसका बड़ा गहरा ताल्लुक होता है, बहुत गहरा ताल्लुक होता है। माँ की गोद छोड़ने को दिल नहीं करता, या मसलन बस करे 4 साल का हो जाए 5 साल का हो जाए, फिर भी कोशिश होती है उसकी किसी तरह माँ की गोद। अल्लाह ने कनेक्शन ही ऐसा बनाया है, लिहाजा इसको झटके नहीं, इसको तवज्जो दें, वही इजहार मोहब्बत, यानी मोहब्बत का इजहार करें खाली लफ्ज़ों के साथ नहीं, अपने अमल के साथ। ज़रूरी है कि हम अपने बच्चे को पूरी तरह जो है वो तवज्जो दें। अच्छा जी, अब बच्चे को अब नॉर्मली मैंने अर्ज़ किया कि कहने की बजाय करें, और करने के हवाले से ये जो ज़माना है, इस ज़माने के अंदर बच्चे में फ़र्ज़ करें, मैं ये माँ की गोद के हवाले से अर्ज़ करूँ, पुराने ज़माने में कुछ रवायात थी, पॉजिटिव रवायात थी, अच्छी रवायात थी, बच्चों को गोद में बिठा के माएँ लोरियाँ सुनाती थी, कहानियाँ सुनाती थी, या कोई और फ़र्ज़ करें बाप फ़र्ज़ करें सुनाते। तो बच्चे की तरबियत के 3 अवकात बहुत ही इम्पोर्टेंट है। कौन से 3 अवकात में आप बच्चे को बिल्कुल वो जो बात पहुंचाना चाहते हैं वो आप पहुंचा देते हैं? एक उसके सोने का वक्त है, एक उसके जागने का वक्त है, एक वो वक्त है जो फैमिली के इकट्ठे खाने का वक्त हो। अनफॉर्चुनेटली ये एक टेबल पे बैठ के खाने का कल्चर ख़त्म हो गया है, और इसने फैमिलीज़ को तबाह कर दिया है। इस मॉडर्न सोसाइटी ने हर एक को इंडिविजुअल बना दिया है। कुरान कहते हैं कि आपस में मरबूत रहो, फसबिरु व साबिरु व राबितु, आपस में मरबूत रहो, इन रिश्तों की पाकिजगी आपस में कनेक्शन के साथ है। ये रिश्ते बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। ज़ाहिर है कि मैं अभी हम जिस रिश्ते की बात कर रहे हैं वो औलाद और माँ बाप का रिश्ता है, लेकिन रिश्ते जितने भी दीन ने या इंसानियत के अंदर जो कायम हुए हैं, दीन ने उनकी तायीद की है। उन रिश्तों की पाकिजगी से इंसान पाकिज़ा बनते हैं। ये जो ज़माना है, ये देखें, इस तकरीबन अगर कहा जाए तो 70% बच्चे की शख्सियत इसी दौर में बन जाती है, इन्हीं आदात की वजह से, इन्हीं हैबिट्स की वजह से, इसी एक्शन और रिएक्शन की वजह से, इसी पाकीज़ा माहौल एनवायरनमेंट की वजह से बच्चे की शख्सियत जो है वो बनती है। खूब सोने का वक्त जो है वो माए लोरियाँ देती थी, कहानियाँ सुनाती थी, कहानी ज़रूर सुनाए, कहानी रह जाता है उसका असर सारी ज़िंदगी के ऊपर। और इसको अगर आप कुरान करीम का जो स्टाइल है इंसानों की तरबियत का वो अगर आप देखें तो अल्लाह ताला ने कहानियाँ बयान फरमाई हैं, कहानियाँ रह जाती हैं। लिहाजा आपके पास तो कहानियों, सच्ची कहानियों का तो कोई असलन, आप सारी ज़िंदगी सुनाते रहें बच्चों को तो कम है। अम्बिया के वाक़ियात हैं, आइमा हुदा अलैहिस्सलाम के वाक़ियात हैं, और इन कहानी या मसलन बुजुर्गान दीन के वाक़ियात हैं, बहुत सारे सच्चे वाक़ियात अलबत्ता जो तारीख में मौजूद भी हैं, अथेंटिक हैं, उलमा ने लिखे हैं। तो इन वाक़ियात को बयान करने से दर हकीकत आप बच्चे का मुस्तकबिल बना रहे, बच्चे को आप समझा रहे हैं कि ज़िंदगी में मसलन कदरें क्या होती हैं, पॉजिटिव वैल्यूज़ क्या होती हैं, नेगेटिव वैल्यूज़ क्या होती हैं। तो ये काम जो है, मतलब है जो कोई भी वालदे है वो अंजाम दे। पुराने दौर में घर में जो बुज़ुर्ग ख़वातीन होती थी ये काम अंजाम देती थी, बाज़कत माएँ भी वो करती थी। लेकिन बहरहाल ये कहानी जो है ना, वो उस वनूदगी के आलम में सोते सोते बच्चे के सर पे उंगलियां फेरें, हाथ फेरें, साथ उसके लेटें,
मेरा मतलब है उसको सीने से भी लगाएं, साथ साथ कहानी भी सुनाएं। आप समझें कि आपने बहुत बड़ा काम अंजाम दिया। ये तकरीबन 10 मिनट 15 मिनट का काम होता है। इन 10-15 मिनट के अंदर जो है वो बच्चा बहुत कुछ सीखता है, बहुत कुछ। लिहाजा ये है सोने का वक्त। जागने के वक्त भी नॉर्मली बच्चा जब चलने फिरने लगता है, भागने लगता है, दौड़ने लगता है, या मसलन अब तो 4 साल की उम्र में बच्चों को नर्सरी भेज दिया जाता है और मॉडल स्कूल जाने का सिलसिला हो जाता है इन्हीं 7 साल के दौरान। तो अब नॉर्मली हमारी सोसाइटी में बच्चे को बेदार करने का स्टाइल बहुत ही नेगेटिव होता है। मसलन फर्ज करें माँ पुकार रही है, बच्चा अपने बेड के अंदर है, अभी टाइम हो गया है, अभी जल्दी आ जाओ, अभी बहुत देर तो लेट हो गई है, अभी क्या कर रहे हो तुम, अभी उठे नहीं, अभी तुमने ये नहीं किया। ये बहुत ही नेगेटिव। बच्चा इस वक्त जिस कंडीशन, जिस स्टेट के अंदर है, जिस हालत के अंदर है, वो हालत बिस्तर के साथ मतलब इस कदर वो इस वक्त वाबस्ता है कि उसको अलहदा करना तो उसका जो मनफी असर उसके जहन पे। अब वो ये नहीं सोच रहा होता कि माँ वालदा अगर पुकार रही है तो बहुत अच्छा कर रही, बिल्कुल उसके वजूद के अंदर नेगेटिविटी पैदा हो रही है। इसका खूबसूरत हल क्या है? स्कॉलर्स जिन लोगों ने मेहनत की है, तजर्बा ज़िंदगी के हासिल किए हैं, वो कहते हैं कि ये जो है आप मेरा मतलब इसको मैनेज करें। मैनेज किस तरह करें? आप अपने उठने का टाइम, बच्चे के उठने का टाइम मैनेज करें। फर्ज करें आप जितने बजे उठते हैं, वालदा जितने बजे उठती है, 10-15 मिनट पहले उठ जाएं, और वही तरीका जिस तरीके से आपने बच्चे को सुलाते वक्त टाइम दिया था, बिल्कुल ऐसे ही बच्चे के सर पे हाथ फेरें, उसको किस करें, उसको सीने से लगाएं, साथ साथ एक दो जुमले कहें, बेटा टाइम हो गया है, अभी आपने उठना है, मेरा मतलब है मेरे बेटे ने स्कूल जाना है, फर्ज किया जो भी आपने कहना है। तो ये इजहार मोहब्बत ज़रूरी है, इस एक्सप्रेशन को देना बहुत ज़रूरी। ये दो टाइम बहुत मुअसर हैं, बहुत ही ताकतवर हैं। तीसरा टाइम जो बहुत ताकतवर है और बिल्कुल तजर्बा शुदा टाइम है, वो है जब फैमिली इकट्ठी बैठे खाना खाने की दस्तरखान, और दस्तरखान की बरकतों की इतनी अहादीस हैं, इतनी रवायात हैं कि दस्तरखान की बरकत कितनी है। फैमिली को इकट्ठे बहरहाल एक टाइम ऐसा हो, कोई एक टाइम जो है वो आप तय कर सकते हैं, खुसूसन आज की जो लाइफ है जो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड और बहुत ही बिजी लाइफ है, बहरहाल हमें मैनेज करना चाहिए। एक वक्त जो है वो हम दस्तरखान पे बैठे, तो दस्तरखान पे कही हुई बात जो है वो बिल्कुल यानी नस्लों तक ये चीज़ें असरअंदाज होती हैं। उसकी एक मैं तवज्जो के लिए अर्ज़ करूँगा, ये जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ने हुक्म दिया कि वानज़र अशीरत का अक़रबीन, तो अपने करीबियों को जो है वो दावत दो, तो ख़त्मी मर्तबत ने 3 दिन जो है वो दावत का इंतज़ाम किया, दस्तरखान का इंतज़ाम किया। दस्तरखान पे बैठ के जो आप बात करते हैं बहुत पावरफुल होती है। लिहाजा दस्तरखान पे बैठने के हवाले से एक और नुक्ता यहाँ पे बहुत ही अहम है, जो नॉर्मली हम करते हैं, हमें नहीं करना चाहिए, वो क्या है? वो नुक्ता ये है कि मामूलन हम अलबत्ता करते हैं अनकॉन्शियसली, हैं मैंने इसलिए अर्ज़ किया कि बच्चों की तरबियत करने के लिए ज़रूरी है कि हम अपनी तरबियत करें। तो वो अनकॉन्शियसली क्या होता है कि हम बच्चों को, ये अक्सर हमारे घरों में मौजूद है, बेटा हम आपके लिए इतना करते हैं, हम आपके लिए ज़हमत करते हैं, आपकी वालदा इतनी ज़हमत करती हैं, हम देखो आपके लिए करते हैं। ये जो आप कंपेयर कर रहे हैं ना बेअल्फाज दीगर, एक नेगेटिव एनर्जी आपने अपने बच्चे के अंदर पैदा कर दी है, और बच्चा फिर इसको कंपेयर करता है, अच्छा ये तू इतने एहसानात मुझ पर जितलाते हैं, वो एहसान मंद होने की बजाय कहता है मैं भी तो ये काम करता हूँ, या मसलन मैं भी तो इनकी बातें सुनता हूँ, तो ये मुझे, ये अनकॉन्शियसली सारा प्रोसीजर हो रहा होता है। उधर से एनर्जी आपकी नीयत मुमकिन है ठीक हो, लेकिन आप जो एनर्जी वहाँ ट्रांसफ़र कर रहे हैं वहाँ से नेगेटिव रिजल्ट जो पैदा हो रहा है।
तो वो बच्चा भी फिर कंपेयर करता है, ये कंपेयर कर रहे हैं फलाम जो है वो उसके मामा बाबा तो बहुत अच्छे हैं। नतीजतन इससे कोई पॉजिटिव रिएक्शन नहीं आता। इसका तरीकाकार क्या है? इसका तरीकाकार ये है कि आप इनडायरेक्ट, और ये 7 साल जो तरबियत नज़ारत मैंने अर्ज किया, ये 7 साल इनडायरेक्ट तरबियत का 10 ज़माना है, डायरेक्ट नहीं। ये जो हमारी रवायात में आया है कि पहले 7 साल जो है बच्चा वो खेले कूदे, उसको पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत इम्पोर्टेंट है। पहले 7 साल में हमारी हदीस में है कि बच्चे को पढ़ाओ नहीं, इसका मतलब यह है कि व्हाट इट मींस पढ़ाओ नहीं, पढ़ाओ नहीं यानी माहौल बनाओ, वो एनवायरनमेंट क्रिएट करो ताकि वो बच्चा जो है सीखे। इस मरहले में क्या हो सकता है कि मसलन फर्ज करें अगर आपने तो बात बच्चे तक पहुंचानी है तो इनडायरेक्ट पहुंचाएं। मसलन फर्ज करें एक दूसरे की तारीफ करें, पहले बच्चे की तारीफ करें, उसको अप्रिशिएट करें, वो कुछ काम जो उसने अच्छा किया है, बेटा तो माशाल्लाह आज आपने मसलन फर्ज करें काम फलां काम बहुत अच्छा किया है, आज आपने फर्ज करें आपने वो काम दिया था उसने कोई फर्ज करें किसी तस्वीर में रंग भरे, उसको तारीफ करें। जब तक आप एक दूसरे को अप्रिशिएट और एक्नॉलेज नहीं करेंगे, बच्चे की शख्सियत को एक्नॉलेज करना ये बहुत ज़रूरी है। आप उसकी शख्सियत को एक्नॉलेज करेंगे तो फिर डायरेक्ट अपनी तारीफ करने के बजाय इनडायरेक्ट हो सकता है। आप मसलन अपनी जोजा की तारीफ करते हैं, बेटा आपकी वालदा ने मसलन ये किया है, वालदा मसलन अपने शोहर की उसके बेटा आपके वालिद ने ये किया है मसलन जो भी अच्छा काम किया है। लेकिन पहला मरहला है कि बच्चे को एक्नॉलेज करें, उसको अप्रिशिएट करें। आप जितना अप्रिशिएट करते जाएंगे उतना ही बच्चे की शख्सियत जो है वो उसके अंदर बहुत ही साउंड असरात जो है वो पैदा होते जाएंगे। लिहाजा मेरा ख्याल है अभी मैं इसको तकरीबन आज के गुफ्तगू को कंक्लूड करता हूँ। तो इस एतबार से ये ज़माना इमोशंस का है, ये ज़माना डायरेक्ट नज़ारत का है, ये ज़माना इनडायरेक्ट समझाने का है, ये ज़माना इजहार मोहब्बत का है, ये ज़माना ऐसा है कि हमारी बॉडी लैंग्वेज, हमारा झगड़ा, हमारा सुलह, हमारी इजहार मोहब्बत माँ बाप जैसे करते जाएंगे, जिस घर में झगड़े ज़्यादा होते हैं उस घर के बच्चे मुजरिम बनते हैं, उस घर के बच्चे किरदार के बहुत बुरे होते हैं, उस घर के बच्चों की तरबियत नहीं होती। लाखों नेकियां करेंगे लेकिन कहीं ना कहीं इसके साथ चले जाती है। लिहाजा इस उम्र के अंदर बच्चे को आप एक मैं नुकता और इजाफा करूँगा और वो ये है, बच्चे को जब भी कोई मिले, कोई भी खसूस माँ बाप, वालदेन जब भी मिलें तो अपनी थकावटों, अपनी परेशानियों, अपने गमों, अपनी जो भी उसकी उनकी हैं, उसका इजहार बच्चे के साथ जब आपका आई कांटेक्ट होता है, नेवर नेवर एवर उसको एक्सप्रेस ना करें, उसका इजहार ना करें। बच्चे को जब भी मिले स्माइल के साथ मिलें, मुस्कराते हुए मिलें, इसलिए कि ये मैंने अर्ज़ किया ये मरहला इमोशंस का मरहला है। ये मरहला जो है बच्चे ने जो कुछ सीखना है इमोशंस के साथ सीखना है, मतलब प्योर इमोशंस के साथ। मरहला काम तो मुश्किल है लेकिन इसका फ़ायदा बहुत है, दुनिया में भी है इंशाल्लाह और आखरत में भी फ़ायदा है। इसकी मिसाल वो बाज़ लोग देते हैं कि फर्ज करें अगर किसी ने का मतलब है किसी कंपनी ने या कहीं पे शिप अगर बनता है तो ज़ाहिर शिप की एक कद और साइज़ और उसका जो वज़न है ज़ाहिर के बहुत बड़ा होता है, तो उस शिप को जब बन जाता है तो उसको दरिया में पहुंचाने के लिए बहुत मेहनत की ज़रूरत है, बहुत तवज्जो की ज़रूरत है, अल्लाह जाने कितनी क्या कहते हैं किस अंदाज से। तो बहरहाल जब आप उठा के किसी तरीके से किसी टेक्निक से उस शिप को जब पानी में डाल देते हैं फिर वो चलता रहता है जब तक वो शिप है। ये तरबियत का मामला भी ऐसा ही है, ये जो पहले 7 साल हैं इनमें जिस सब अंदाज से आपने उस बच्चे की शख्सियत बना दी, बन गया, उसके बाद ज़िंदगी की डगर पे चल गया तो इंशाल्लाह अगर वो ठीक है तो वो इंशाल्लाह ज़िंदगी में
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله أغا. جي أوكي. Opportunity to ask questions. If you like to unmute yourself. Assalamu alaikum Maulana sahab. Mera sawal hai ki agar bachcho ko jaise schools nursery se aate hain to rhymes wagaira laga dete hain to wo theek hai yani cartoons rhyme kaun si dikhani chahiye is bare mein main kafi pareshan rehti hu ki ab ye wali jo rhymes hain matlab sahi hoti hain matlab lekin ye ki dikhani bhi chahiye ki nahi ki tarbiyat ke mamle mein. Thank you. सलामत रहें. देखें बेटा ऐसा है कि इस वक्त जो मिसलन कार्टून्स हैं फ़र्ज करो बच्चों के प्रोग्राम हैं इसमें बहरहाल बहुत एहतियात की ज़रूरत है. खुसूसन खुसूसन जो इस माशरे के बने हुए कार्टून हैं मैं क्या उस पर कमेंट करूँ. हत्ता वो जहन बनाए जाते हैं बच्चों की. मसलन फ़र्ज करें मैं ऐसे मिसाल ही अर्ज़ कर रहा हूँ. एक तो यह है कि इन कार्टूनों के अंदर या फर्ज करें इन्हीं राइम्स के अंदर या इन चीज़ों के अंदर लड़की लड़के का आपस में कनेक्शन इस कदर वो दिखाया जाता है कि उससे बच्चे के अंदर वो जो सेक्स के सेंटीमेंट्स हैं उस वो ज़्यादा उनकी नशोनुमा होती है. लिहाजा एहतियात की ज़रूरत है. या इसी तरह और बहुत सारी पॉइंट्स हैं कि इसके इंतखाब में कोशिश करें कि ऐसी चीज़ें इंतखाब करें जो बहरहाल दुरुस्त हो. लेकिन और दूसरा नुकता मैं अर्ज़ करूँ वो क्या होता है कि ये काम हम करते हैं बुनियादी तौर पे अपनी जान छुड़ाने के लिए और बच्चों को उनके टाइम को बिजी करने के लिए. इस मकसद की बुनियाद पर बच्चों को ये चीज़ें दिखाना दुरुस्त नहीं है. अलबत्त ऑल्टरनेटिव्स भी मौजूद हैं. अच्छी कहानियाँ हैं अच्छे एनिमेशन हैं अच्छे कार्टून उनमें अच्छे राइम्स भी हैं तो उसके इंतखाब में बहरहाल हमें वो करना चाहिए. दूसरा ये है कि ये स्क्रीन पे आने वाली चीज़ें होता ये है अनकॉन्शियसली जब तक बच्चे ने वो नहीं देखा होता उसकी सारी दुनिया या उसकी माँ है या फर्ज करें उसका बाप है या उसकी फैमिली है. लेकिन जब इस दुनिया में जाता है तो अब एंटरटेनमेंट के उसके पास एक ऐसा वसी मैदान आता है कि वो एंडलेस है उसका कोई एंड नहीं है. नतीजतन वो आहिस्ता आहिस्ता उसका आशिक हो जाता है और हम भी अनकॉन्शियसली बच्चों को दो दो चार चार घंटे हत्ता इस तरह भी एक्सपीरियंस हुआ है बच्चे मोबाइल पे अगर किसी महफिल में गए हैं अगर कहीं मेहमान के तौर पे गई है कोई फैमिली तो मसलन 5 घंटे 6 घंटे बैठे हैं और वो बच्चा उसी फ़ोन के ऊपर है. इसको मैनेज करें इसको तवज्जो करें. जाकला. Yeah. I'll go just related to that question. So, say if the parent has checked the video before giving it to the child and the message is good, but the music in the background is like normal popular music, should we completely avoid that? Because obviously, if it's popular music, then that would be haram. मैं असल ये तो आप इसको डिटेक्ट करना या इसको चेक करना कि कौन सा म्यूज़िक जो है वो हलाल है हराम है मामूलन जो फुकहा की नज़र है वो कुल्ली तौर पे ये है कि अगर किसी म्यूज़िक से आप देखते हैं कि तबीयत में मेरा मतलब एक बुराई की दावत हो रही है होता है सेंटीमेंट्स ऐसे पैदा होते हैं कि इंसान जो है मसलन फर्ज करोगी किसी के अंदर रक्स की एक कैफियत पैदा होती है किसी के वजूद को हिलाने जुलाने का एक मेरा मतलब है सेंटीमेंट्स पैदा हो जाते हैं या उन लफ्ज़ों को रिपीट करने का एक उसके अंदर पैदा हो जाता है. तो बाल इंसान वाला नफ्स ही बसीरा हर आदमी खुद से इसको देखे कि अगर ये म्यूज़िक वाकई ऐसा है जो वाकई फजूलियात दे रहा है इसका मैसेज जो है वो नेगेटिव ज़्यादा है रादर देन पॉजिटिव तो उससे उसको अवॉइड किया जाए. लेकिन कुल्ली तौर पे ये कहना कि ये फलां चीज़ जो है वो गलत है हराम है इसको फतवे की शक्ल से हम नहीं कह सकते. ये हर कोई खुद से उसकी तशखीस करे कि हाउ टू. जज़ाकअल्लाह. एनी अदर क्वेश्चंस?
I can ask one more question. So, so schooling obviously is what happens after the age of about 4.5 or 5 years old, and the children are out of the home for either half the day or 6 hours. What should the parent do to make sure that their child is basically telling them what's happened in the school day? Because obviously we can't monitor them. So should we try and have a friendly relationship with the child so that they tell us everything that happened on a daily basis? मेरा ख्याल है, एक तो आपने खुद ही इसका आंसर किया है. हमारा अपना कनेक्शन बच्चे के साथ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और वो मैंने अर्ज़ किया कि वो उसी सूरत में हो सकता है कि बच्चा इस बात पे उसको यकीन हो कि माई पेरेंट्स आर वेरी ऑनेस्ट टू लव मी. ठीक है जी, ये बहुत ज़रूरी है इस नुक्ते पे. दूसरा नुक्ता ये है कि बहरहाल ऐसे इदारे भी हैं, नॉर्मली पता नहीं जापान में कहीं और भी पास मिसालें देते हैं, कि जब बच्चे नर्सरी में जाते हैं तो नहीं पढ़ाते उनको, जस्ट एक उनके लिए एक ऐसी इन्वायरमेंट होती है जहाँ वो खेलें और जंपिंग करें, मसलन फर्ज करें, कुछ चीज़ें इनडायरेक्टली वो सिखाते हैं. तो ओवरऑल अगर इस तरह का माहौल है तो कोई हर्ज नहीं है बच्चे को नर्सरी में भेजने का. अगला नुक्ता जो नेक्स्ट पॉइंट है वो ये है, मैंने अर्ज़ किया कि इंसान फितरतन जो है उसको कंपनी चाहिए, बिल्कुल बच्चों को तो बहुत ज़्यादा चाहिए. लिहाजा फ्रेंडशिप के हवाले से आप जरा थोड़ा सा इस पर गौर रखें कि बच्चे की दोस्ती जो है वो किस से है, कैसे बच्चों से है, किन अफराद के साथ है. इसको बहरहाल आपने ख़ुद ही मोनिटर करना है. बच्चे की मोनिटरिंग का जो मैं एग्ज़ाम्पल अर्ज़ करूँ आपकी खिदमत में, वो बिल्कुल रिमोट कंट्रोल की तरह है. रिमोट कंट्रोल का फंक्शन क्या होता है कि टी वी पर मसलन कितनी फ्रीक्वेंसीज पे कितने वो आ रहे होते हैं, उस बॉक्स के अंदर शायद मिलियंस सिग्नल्स आ रहे होते हैं, तो आप सारे सिग्नल्स को आंसर नहीं करते, आप रिमोट कंट्रोल के ज़रिए इंतखाब करते हैं. लिहाजा आज की दुनिया में खसूसन बच्चों की तरबियत के हवाले से, कि मेरा मतलब है कितने इनके ऊपर चीज़ें जो आ रही हैं, वी शुड पिक एंड चूज, यानी उसमें जो एक मरहला है वही दोस्ती है, बच्चों की दोस्ती किन बच्चों के साथ है. लिहाजा थैंक यू. ठीक है जी, इफ देयर इज नो अदर क्वेश्चंस वी कैन एंड द सेशन देयर. इंशाल्लाह ओके ठीक है, विल एंड. थैंक यू. Thank you, everyone. Inshallah, we'll see you next week.